Okay, so now we'll get started with Git. And first of all, हम लोग इंस्टॉलेशन कवर करेंगे कि हाउ टू इंस्टॉल गिट ऑन योर मशीन्स. सो आई गेस मोस्टली यहाँ पे सारे विंडोज यूजर्स है, राइट? कैन आई गेट सम रिस्पॉन्सेस इन द चैट बॉक्स? ओके, परफेक्ट. सो I'll just start sharing my screen and I'll guide you through the installation process. And इसमें हमारे पास काफी सारे processes हैं to use Git and most of them are based on GUI. मतलब आपको पूरा एक जैसे application कैसा होता है तो उसके हिसाब से आपको एक application दिखेगा, वहां से आप manage कर पाओगे पूरा. And I'll also guide you with the command line interface version, जहाँ पे आप commands लिख के करोगे. So दोनों ही हम लोग steps यहाँ cover कर लेंगे. So just quickly start sharing my screen. Is my screen visible? Okay, so this is my installation of Windows 10 inside a virtual machine. So now to download Git, you will have to go to the gitcm.com site. I'll just paste this link inside the chat box. So aap log install kar sako isko. This will provide you with the command line version, ki matlab jahan pe aapko command line interface milta hai. And let's say ki aapko command line interface zyada pasand nahi hai, so we have a desktop integration by GitHub, to aap wo bhi use kar sakte ho. Ye basically ek app ke jaisa ho gaya. Just resize my screen once. Alright, perfect. So these are the installation pages, the download pages. आप यहाँ से 64-bit version for Git SCM depending upon your architecture, and same goes for this. And after you have downloaded them, easy here. So I'll guide you with the Git installation. You will see a security warning like so, and you will see a user account control prompt that is basically for requesting for administrator privileges. So this is a license agreement, which is GPL version 2. This is just accepted. So now, as you can see, यहाँ component selection screen आ रहा है आपको. So by default, you will use the default settings, but I'd suggest कि check for daily updates वाला जो है, आप उसे use कर दीजिए, ताकि जो Git के अगर नए versions आते हैं, तो साथ में आपको updates मिल जाएंगे. So this will be an additional benefit. And अगर आपको Git Bash use करना है throughout the course, basically एक terminal की तरह ही होता है, but with some additional features. तो आप यहां से शॉर्टकट क्रिएट कर सकते हो डेस्कटॉप पे, तो आपको डेस्कटॉप पे एक्सेसिबल रहेगा. रफली 300-400 MB की जगह लेगा. नाउ यहां पे बाय डिफॉल्ट इट यूजेस विम, एंड इफ यू आर नॉट फेमिलियर विथ हाउ विम वर्क्स, आई सजेस्ट कि आप नैनो यूज कर लीजिए. नैनो इज वेरी इजी, एंड लेट्स से इफ यू डोंट वांट टू यूज दैट, आप यहां से जो है कोई भी एक एडिटर उठा के भी यूज कर सकते हैं. इवन आप नोटपैड यूज कर सकते हो. So that's also possible. For this installation, I'll be using Vim. And यहाँ पे जो है आप let git decide use कर सकते हो. The reason being कि it prompts you for this is कि अभी in the recent changes कि काफी git projects जो है by default master branch use कर रहे थे, तो उसको basically rename करके काफी सारे companies जो है अभी main use करना start कर रहे हैं. So वो उसके लिए है, तो आप उसको लेट गेट डिसाइड ही करने दीजिए, उससे कोई आपको बेनिफिट एक्स्ट्रा नहीं मिल रहा. एंड यहाँ पे आपको जब ये वाला प्रॉम्प्ट आएगा, तब आपको जो रिकमेंडेड सेटिंग है वो करना है, बिकॉज ये जो है आपके एनवायरनमेंट पाथ में ऑटोमेटिकली गिट बैश को ऐड भी कर देगा. सो दिस इज द थिंग दैट यू विल बी सिलेक्टिंग हियर. यहाँ पे आप जो है पूरा बंडल्ड ही यूज कर लीजिए, एक्सटर्नल आप मत यूज कीजिए, बिकॉज एक्सटर्नल आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा. सेम गोज फॉर दिस. एंड यहाँ पे जो है इसको एज एस ही रखे, बिकॉज इट्स जस्ट टू कन्वर्ट द लाइन एंडिंग्स, सो उसका ज्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है.
बट जब जैसे आप कोई फाइल्स गिटहब पे पुश कर रहे हो या गिटलैब पे पुश कर रहे हो, तो अब कैसा होता है कि वो ऑटोमेटिकली जो है वहाँ पे लाइन एंडिंग्स कन्वर्ट हो जाते हैं इफ़ दे सपोर्ट डूइंग दैट. सो मोस्टली ऑन गिटलैब जो है यूनिक्स लाइन एंडिंग्स जो है ऑटोमेटिकली कन्वर्ट कर लेता है वो, अनलेस यू हैव अ फाइल दैट एक्सप्लिसिटली टेल्स गिटहब या गिटलैब टू नॉट टू डू दिस. सो ये ऑप्शनल स्टेप है. वील बी यूजिंग यूनिक्स स्टाइल एंडिंग्स ओवर हियर. यहाँ पे आप कुछ भी यूज कर सकते हो. आई सजेस्ट डिफॉल्ट्स के साथ रहें. एंड यहाँ पे जो ये कॉन्फ़िगरेशन है, दिस इज फॉर व्हेन यू पुल समथिंग. सो जब भी आप कहीं से कुछ क्लोन कर रहे हो या लेट्स से आपके पास रिपोजिटरी है एंड आपको अपडेट्स चाहिए, सो उसमें एक स्ट्रेटेजीज का लिस्ट होता है. सो उसमें आप डिफॉल्ट यूज कर लीजिए, तो फास्ट फॉरवर्ड या मर्ज का आपको चॉइस दे देगा. इसमें गेट क्रेडेंशियल मैनेजर यूज कीजिएगा बिकॉज इट विल ऑल्सो हेल्प यू विथ इंटीग्रेटिंग इनसाइड अपना जो ये एंड्रॉयड स्टूडियो है या थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है जैसे VS कोड हो गया और सिमिलर एप्लीकेशन. तो गेट क्रेडेंशियल मैनेजर हर जगह चल जाएगा आपके लिए. यहाँ पे फाइल सिस्टम कैशिंग एनेबल कर दीजिए. तो ये क्या करेगा, जब आपके जो फाइल्स आप जिसके साथ फाइल्स के साथ खेल रहे हो, ठीक है, मतलब फाइल्स में आप चेंजेस कर रहे हो, तो वो जो है थोड़ा बहुत कैश मेंटेन करके रखता है अपने पास, थोड़ा बहुत परफॉर्मेंस इंप्रूव करता है ये. एंड कोई एक्सपेरिमेंटल फीचर मत सिलेक्ट कीजिएगा बिकॉज दीज आर नॉट कवर्ड बाय सेमवर वर्जन रिलीजेस. सो मतलब आपको कुछ उसमें हेल्प नहीं मिल पाएगा. एंड दैट्स ऑल. यहाँ से आप इंस्टॉलेशन कर सकते हो. तो इंस्टॉलेशन काफ़ी जनों को कॉम्प्लेक्स लगा होगा, काफ़ी जन शायद अभी बीच में से भी ज्वाइन हुए हैं. सो आई सजेस्ट कि आप डिस्कॉर्ड सर्वर ज्वाइन कर लीजिए एंड इंस्टॉलेशन में हम लोग आपके वहाँ हेल्प कर देंगे. एंड लेट्स से इफ यू डोंट लाइक इंस्टॉलिंग गिट लाइक दिस, ठीक है, कि यार ये तो बहुत कॉम्प्लेक्स हो गया, तो अब गिटहब डेस्कटॉप जो है आप वो उसमें यूज कर सकते हो. तो गिटहब डेस्कटॉप में भी आपको सिमिलर प्रॉम्प्ट आएगा, बट इसका जो इंस्टॉलेशन है मतलब बिल्कुल ही ईजी है. जैसे हम लोग सेटअप्स में कहते हैं ना कि भाई नेक्स्ट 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 कर लेना, वैसा ही है इसमें भी. सो विल बी हियर इन अ मोमेंट. यप. सो जो इनिशियल लोड होगा वो कभी थोड़ा टाइम लगा सकता है डिपेंडिंग ऑन योर सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन. सो इट रिक्वायर्स अस टू साइन ऑन ऑन github.com. सो विल जस्ट क्विकली साइन इन वंस ताकि हम लोग का जो प्रॉम्प्ट वगैरह है वो इजीली क्लियर हो जाए. जस्ट लॉग इन यूजिंग माई पर्सनल ईमेल एड्रेस. ओके. सो यू नीड टू बी लॉग इन इन साइड गिटहब फॉर यूजिंग दिस. सो जैसे अभी हम लोग ने एक बार लॉग इन कर लिया है, तो इट विल बी वेरी इजी फॉर अस. इसको अभी साइड में करते हैं. एंड यू जस्ट क्लिक ऑन साइन इन ऑन github.com. यहाँ से जो आपका ब्राउजर है आप ब्राउजर सेलेक्ट कर लीजिए जिसमें आपने लॉग इन करा है. तो बस यहाँ से दैट्स ऑल, जस्ट अलाउ इट एंड ये हो गया. जैसे कि आप देख रहे हैं मेरा ईमेल एड्रेस आ गया, मेरा यूजर नेम आ गया. प्रिटी इजी टू डू दैट. यहाँ मेरे को सारे रिपोजिटरीज दिख रहे हैं मेरे. तो इफ यू वॉन्ट टू यूज दिस इट्स ऑल्सो सपोर्टेड एंड ये काफ़ी ईजी रहेगा एंड वेरी इट्स वेरी बिगिनर फ्रेंडली. बट जब आप आगे कहीं जॉब्स वगैरह में कर रहे हो काम, तो यू विल नॉट बी यूजिंग दिस. यू विल बी यूजिंग द कमांड लाइन वर्जन जो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स था इंस्टॉलेशन में, बट इट इज़ फेयरली इजी टू यूज. कमांड्स जब आपको सिखाएंगे तो इट विल बी वेरी इजी टू यूज. ओके. सो दिस वॉज द इंस्टॉलेशन प्रोसेस फॉर गिट. तो अभी बेसिकली गिट है क्या? सो ये तो कन्फ्यूजिंग होगा ना कि अब गिट है क्या, बिकॉज काफ़ी लोगों को यहाँ पता नहीं है कि गिट एग्जैक्टली है क्या. सो आई जस्ट क्विकली डेमोन्स्ट्रेट कि गिट कैसे वर्क करता है, गिट क्यों यूज करता है. लेट्स अज्यूम के एक सेकेंड, आई जस्ट चेक द चैट बॉक्स इफ देर आर एनी क्वेश्चंस. ओके, नो क्वेश्चंस. सो लेट्स अज्यूम कि आप कोई कंपनी में काम कर रहे हो, ठीक है, एंड यू आर वर्किंग ऑन अ प्रोजेक्ट. काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है. लेट्स से कि एक वेबसाइट बना रहे हो, ठीक है. सो आप जो है फ्रंट एंड टीम में हो और आपके साथ एक बैक एंड डेवलपर है जो बैक एंड टीम में, ठीक है. सो अभी कैसा होगा कि वो अपने एंड से बैक एंड में फीचर्स ऐड कर रहा है, आप अपने एंड से फ्रंट एंड में फीचर्स ऐड कर रहे हो, ठीक है, एक एक सेम कोड बेस में. तो अब अज्यूम कि आपको गिट नहीं पता है, ठीक है, आप गिट यूज नहीं कर रहे हो. तो नॉर्मल केस में कैसा होगा कि अगर वो चेंज करता है तो वो आपको फाइल पूरा जो है जिप जिप में कन्वर्ट करके, ठीक है, मतलब जिप फाइल बना के उसका वो आपको गूगल ड्राइव पे डाल के दे सकता है, ठीक है. एक ये तरीका हो सकता है. या दूसरा ऐसा तरीका हो सकता है कि फिजिकल ट्रांसमिशन किया, मतलब पेन ड्राइव में डाल के आपको पेन ड्राइव दे दिया, ठीक है. अब इसमें इश्यू मेनली कहाँ राइज होता है कि
let's say कि अगर प्रोजेक्ट की फाइल्स जो है स्कैटर्ड है थोड़े से, कि आपको नहीं पता कि बैक एंड में कौन सा फाइल है, हाँ आपको फ्रंट एंड का पता है ठीक है, और आपको ये नहीं पता कि उसने कौन से फाइल्स चेंज किए दूसरे डेवलपर ने, अज्यूमिंग कि बैक एंड में लेट्स से कि 30-40 फाइल है ठीक है, तो आप हर 30-40 जो फाइल है आप थोड़ी हर एक फाइल को जाके चेक करोगे कि मतलब क्या इसमें चेंज है क्या इसमें चेंज है, तो वो तो काफी टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस हो जाएगा। सेम गोस फॉर द बैक एंड डेवलपर, कि अब आप चेंज कर रहे हो तो बैक एंड डेवलपर को भी चेंज करना पड़ेगा कि मतलब वो फ्रंट में ये आपने जैसे चेंज किया फ्रंट एंड में ठीक है, अब फाइल दी है उसको, तो उसको भी अपने हिसाब से चेंज करना पड़ेगा ताकि वो भी डेमो देख सके। एंड इसमें इश्यू क्या आता है कि सिंगल सोर्स ऑफ ट्रूथ नहीं रहता है, कि लेट्स से कि आपके पास लेटेस्ट चेंजेस थे ठीक है, बट लेट्स से ड्यू टू सम रीजन आपका सिस्टम जो बंद पड़ गया, अब वो स्टार्ट नहीं हो रहा है, या आपका हार्ड डिस्क क्रैश कर गया, तो आपके पास डेटा तो रहा नहीं अवेलेबल, तो सिंगल सोर्स ऑफ ट्रूथ मतलब नहीं रहा उसमें ठीक है, एक ही आपके पास सोर्स था अब वो भी नहीं रहा है। तो ये सारे इश्यूज को कोऑप करने के लिए जो है लिनस टॉरवाल्ड्स जो है बेसिकली जो लिनक्स की ऑथर है, उन्होंने गिट डिजाइन किया था। एंड आज जो है हम लोग गिट यूजिंग दीज साइट्स जैसे कि गिटहब हो गया, गिटलैब हो गया, बिट बकेट, कॉग्स, काफी सारे साइट्स है उन पे यूज करते हैं ठीक है। सो इसमें यहाँ तक कोई क्वेश्चंस, कोई डाउट गिट के रिलेटेड, कि मतलब जो मैंने अभी तक बेसिक समझाया कि गिट के बिना कैसा होता है ठीक है, इसमें कोई कंफ्यूजन वगैरह है आपको? ओके, विल वेट फॉर अ फ्यू मोर रिस्पॉन्सेस। ओके ओके परफेक्ट ठीक है। सो अब हम लोग आते हैं कि गिट के साथ कैसे काम होगा ठीक है। अब गिट के साथ आप कैसे काम करोगे, आप कोई भी साइट जैसे कि गिटहब हो गया, गिटलैब हो गया, बिटबकेट हो गया ठीक है, वहां जाओगे, अकाउंट क्रिएट करोगे, एक आपने रिपोजिटरी क्रिएट करना है। जैसे आप रिपोजिटरी क्रिएट कर दिए, उसके बाद जो है आप लेट्स सी कि आपके साथ कोई कोवर्कर है आपका, तो आप उसको रिपोजिटरी में ऐड कर दोगे ठीक है। बेसिकली आप रिपोजिटरी को ऐसा मान लो कि शेयर्ड फोल्डर बना दिया ड्राइव में, अब उसका शेयर करने के लिए हम लोग नहीं एक्सेस देते हैं, तो वैसा आपने एक्सेस दे दिया उसको ठीक है। अब इसमें गिट का बेनिफिट क्या है, लेट्स से आपने आपके मशीन से यहाँ से कोड चेंज किया ठीक है, कोड आपने जो है रिपोजिटरी को फोल्डर गिनो ठीक है, गूगल ड्राइव में एक फोल्डर है वैसा गिनो, आपने यहाँ से फोल्डर में कंटेंट डाल दिया आपने इनसे ठीक है, पुश कर दिया कोई भी कमांड लाइन इंटरफेस से या जैसे गिटहब डेस्कटॉप है उससे। अब लेट्स से कि जो दूसरा डेवलपर है, अब उसको आपके चेंजेस जो है साथ में मर्ज करने कि उसने भी कुछ चेंजेस किए थे और उसको आपके भी चेंजेस चाहिए, तो वो क्या करेगा, अब उसको यूजुअली नहीं तो पूरा डाउनलोड करके कंपेयर करता है राइट। अब ये सारा काम जो है गिट हमारे लिए कर लेगा। गिट क्या करेगा, देखेगा अच्छा हम लोग इतने रिवीजन पीछे हैं, मतलब कि इसमें कुछ चेंज हुआ है ठीक है, रिमोट रिपोजिटरी मतलब जो ड्राइव पे फोल्डर है, जैसे गूगल ड्राइव गिनते हैं हम लोग ठीक है गिटहब को, कि वहां पे फोल्डर है उसमें ये चेंजेस है और हमारे पास ये चेंजेस है, तो ये इसका मतलब ये हुआ कि वो थोड़ा सा आगे है हम थोड़े से पीछे हैं। ये क्या करेगा, वो जो चेंजेस है उनको डाउनलोड करके आपका जो बेस रिपोजिटरी जो है मतलब आपका जो लोकल फोल्डर है उसमें अपडेट कर देगा। तो कैसा हुआ कि आपको जो है फाइल्स की भी चिंता नहीं करनी पड़ी कि यार इसने कौन सी फाइल चेंज की थी, वो सारा सब गिट ने मैनेज कर लिया एंड आपके पास अप टू डेट रिपोजिटरी भी आ गया विथ आपके भी चेंजेस प्रिजर्व्ड रहे और जो आपके जो फ्रंट एंड टीम है उनके भी चेंजेस प्रिजर्व्ड रहे। तो इससे जो है काफी ईजी हो जाता है दोनों पार्टीज के लिए कि मतलब यहाँ कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं, वहाँ कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है ना, और सिंगल सोर्स ऑफ ट्रूथ भी रह रहा है कि हाँ अगर मैंने गिटहब पे पुश कर दिया तो अगर मेरा सिस्टम कल चला भी जाता है, जल भी जाता है, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है बिकॉज गिटहब पे जो है वो स्टोर्ड है ठीक है। जैसे हम लोग ड्राइव पे करते हैं ना कि फोटोज हमने गूगल ड्राइव पे चढ़ा दी है ठीक है, फिर उसके बाद फोन से डिलीट कर देंगे तो भी दिक्कत नहीं है बिकॉज गूगल ड्राइव पे है ऑलरेडी राइट। सो वैसे आप गिटहब है, बिटबकेट है, इनको आप गूगल ड्राइव गिन लो, बट कोड शेयरिंग के लिए गूगल ड्राइव जो होता है वैसा। सो आई होप ये क्लियर है, इसमें कोई डाउट्स है आपको? Yeah, we'll wait for a few more responses. Okay. Guys, thoda chat active rakho. Okay. I see there are no doubts. Agar aapko doubt aa raha hai, toh you can use the chat box, hai na? Aap chat use karke questions pooch sakte ho apne. And we'll also enable the Q&A section, ताकि आपको अगर Q&A section में डालना है तो आप वहां पर भी questions डाल सकते हो अपने। Okay? So, अब basically हम लोग जो है Git तो हमने समझ लिया कि Git क्या है,
अब हम लोग ये देखेंगे कि इसको जो है हम लोग को जो एंड्रॉइड स्टूडियो है ठीक है उसके साथ इंटीग्रेशन कैसे करना है. सो वी जस्ट क्विकली स्टार्ट एंड्रॉइड स्टूडियो ओवर हियर. इनफैक्ट रीस्टार्ट बिकॉज अभी हमने गिट इंस्टॉल किया ना. सो जस्ट रीस्टार्ट एट वंस. ओके सो ये अब थोड़ा सा टाइम लेगा लोड होने में बट हम लोग जो है यहाँ से ओके. सो अगर आपको वेरीफाई करना है कि आपका जो गिट है वो इंस्टॉल हुआ है और इसमें डिटेक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है एंड्रॉइड स्टूडियो में कैसे करोगे. यहाँ से फाइल में गए, यहाँ से सेटिंग्स में गए हम लोग ठीक है. यहाँ एक सेटिंग्स विंडो पॉपअप होगा अभी, वहाँ पे आपको जाना है वर्जन कंट्रोल में. मतलब वर्जन कंट्रोल में यहाँ एक गिट करके ऑप्शन है. यहाँ आप गिट में जाओगे ना तो यहाँ आपको दिखाएगा, देखो ऑटो डिटेक्टेड प्रोग्राम्स गिट ठीक है. यहाँ गिट का दिख रहा है, देखा वहाँ दिखा रहा था ऑटो कंप्लीट में. तो अगर आपको वो दिख रहा है यहाँ जैसे ये दिख रहा है ऑटो डिटेक्टेड में तो यू आर गुड टू गो. आपका गिट इंस्टॉल्ड है और गिट रनिंग है ठीक है. मतलब आप उसको यहाँ से जैसे अगर आपको टेस्ट वगैरह भी करना है तो आप टेस्ट कर सकते हो. जैसे यहाँ गया आउटपुट गिट वर्जन इज 2.37.3. तो इस तरीके से आप टेस्ट करके चेक कर सकते हो कि आपके पास है कि नहीं है गेट इंस्टॉल्ड, और इंस्टॉल्ड है तो प्रॉपरली इंस्टॉल्ड है कि नहीं. जैसे मैंने आपको क्रेडेंशियल मैनेजर का बताया था तो देखो आप इसमें भी सपोर्टेड है बाय डिफॉल्ट यूज क्रेडेंशियल हेल्पर जैसे दिखा रहा है ये. तो ये काफी बेनिफिशियल रहेगा आपको यूजिंग गिट विथ अ क्रेडेंशियल मैनेजर. यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो, ऑप्शनल है, आप उसके बिना भी चला सकते हो. बट हाँ उसका एक इंटीग्रेशन रहेगा तो आप सेम इंटीग्रेशन हर जगह यूज कर सकते हो. मतलब एक बार लॉग इन यहाँ कर लिया ना तो हर एक जो आपका कोड एडिटर है जो क्रेडेंशियल हेल्पर यूज करता होगा तो उसको आप सिर्फ परमिट करोगे एक्सेस करने के लिए तो उसको एक्सेस सीधा ही मिल जाएगा. सो दैट विल बी वेरी इजी एंड बेनिफिशियल फॉर यू. ओके सो वील ऑल्सो टेस्ट कि हम लोग का गेट जो है हमारे पाथ में एडिट है कि नहीं है. जस्ट क्विकली डू गेट -- वर्जन. सो जैसे आप देख पा रहे हो यहाँ पे गेट वर्जन प्रिंट हो गया ठीक है. दिस फॉर विंडोज, यहाँ विंडोज आ रहा है. अगर आप लिनक्स में इंस्टॉल करोगे तो इट विल बी इन अ डिफरेंट फॉर्मेट ओवर हियर. सो दिस इज इट फॉर द इंस्टॉलेशन पार्ट. अभी हम लोग देखते हैं कि इंटीग्रेशन कैसे करना है ठीक है. सो यहाँ तक कोई क्वेश्चंस हैं आपको? Just quickly check the chat box. Okay. We'll wait for a few more responses. Okay. Perfect. राइट. सो अभी हम लोग जो है गिट को हाउ विल बी इंटीग्रेटिंग गिट विथ एंड्रॉइड स्टूडियो ठीक है. अब वो देखेंगे हम लोग. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आई नीड यू टू गो टू VCS सेक्शन. यहाँ पे आपको VCS दिखेगा. VCS बेसिकली मींस वर्जन कंट्रोल सिस्टम ठीक है. सो गिट जो है उसमें हेल्प करता है. उसके अलावा काफी सारे टूल्स और भी हैं तो आपको हर एक का जो है यहाँ चॉइस मिल जाएगा. जैसे आप यहाँ क्लिक करोगे ना एनेबल वर्जन कंट्रोल इंटीग्रेशन तो आपको यहाँ चॉइस देगा कि आपको कौन सा यूज करना है. आप यहाँ चॉइस देख सकते हो, गिट आ गया, मेरिक्यूलर आ गया, सब वर्जन आ गया. तो आप इसमें गिट यूज करेंगे. सो जैसे आपने गिट किया आपको यहाँ दिखेगा एनेबलिंग गिट दिखेगा एंड यहाँ एक प्रॉम्प्ट आएगा कि क्रिएटेड अ गिट रिपोजिटरी और यहाँ एक पाथ आ जाएगा आपका ठीक है. तो बेसिकली ये आपको बताता है कि आपका जो गिट रिपोजिटरी है वो क्रिएट हो गया है जैसे आप देख पा रहे हो यहाँ पर ठीक है. अब जो है आपने क्या करना है कि लेट्स से कि हम लोग को ये कोड कहीं पे तो पुश करना है ठीक है. तो जैसे हम लोग को कोई चीज गूगल ड्राइव पे डालनी होती है तो एक फोल्डर बनाते हैं हम लोग ठीक है ताकि सॉर्टेड रहे चीजें. तो हम लोग सेम चीज इसमें करने वाले हैं. वील गो टू गिटहब एंड वील क्रिएट अ रिपोजिटरी. सो यहाँ आप github.com पे अगर साइंड इन होंगे तो आपको यहाँ न्यू का ऑप्शन आ जाएगा रिपोजिटरीज में. सो वील क्रिएट अ न्यू रिपोजिटरी. यहाँ पे इफ इट आस्क फॉर ओनर तो आप अपना जो नाम है वो यूज कर सकते हो. लैट कंपोज कैंप डिपो. सो डू नोट दैट कि आप स्पेसेस के साथ रिपोजिटरीज नहीं क्रिएट कर सकते एंड इफ यू यूज स्पेसेस तो गिटहब जो है उनको ऑटोमेटिकली रिप्लेस कर देता है विथ हाइफन्स या डैश मार्क्स बोलते हैं जिसको हम ठीक है.
सो इस हिसाब से आप ब्लैंक रिपोजिटरी क्रिएट कर सकते हो. यू विल हैव अ चॉइस कि आपको पब्लिक रखना है या प्राइवेट. तो इसमें किस तरीके से होता है कि अगर इट्स सेट टू पब्लिक तो कोई भी रिपोजिटरी एक्सेस कर सकता है, ठीक है, मतलब कोई भी रीड कर सकता है. जैसे हम लोग ने गूगल ड्राइव पे शेयर फॉर ऑल कर देते कि मतलब किसी को भी अगर हमने मतलब एनीवन विद द लिंक जैसा करते हैं ना, तो वैसा एनीवन विद द लिंक हो जाएगा इसमें. एंड प्राइवेट है तो आप अगर किसी को ऐड कर रहे हो रिपोजिटरी में तो वो देख पाएगा उसके हिसाब से. एंड यहाँ अगर आपको टेम्पलेट्स यूज करने, जैसे गिट इग्नोर जो होता है वो आगे आप लोग सीखोगे जब गिट के सेशन आएंगे ये अपने GDSC में, तब आपको गिट पूरा बेसिक से सिखाया जाएगा. बट इसके लिए रिक्वायरमेंट है तो थोड़ा सा हम लोग क्विकली सिखा रहे हैं आपको. सो बेसिकली गिट इग्नोर टेम्पलेट्स किस तरीके से होते कि मतलब लेट्स से कि आप जावा प्रोजेक्ट पे वर्क कर रहे हो या लेट्स से कि आप कोई नोड के प्रोजेक्ट पे वर्क कर रहे हो, तो आप क्या करोगे, यहाँ गिट ये इग्नोर टेम्पलेट है ना, आपको यहाँ पे आपकी जो लैंग्वेज है वो आप सर्च कर सकते हो. लेट्स से कि आई राइट नोड, ठीक है, तो वो नोड के हिसाब से एक टेम्पलेट गिट इग्नोर का जनरेट करता है. अब गिट इग्नोर किस लिए यूज करते हैं हम लोग कि लेट्स से कि आपके जो फोल्डर है, ठीक है, आपका जो लोकल रिपोजिटरी लोकल आपका फोल्डर है उसमें कुछ कुछ चीजें ऐसी है कि जो आपको गिटहब पे पुश नहीं करनी है. जो काफी लोग जो है वो टेस्ट केसेस जो होते हैं जो मतलब उनको अपने हिसाब से रन करने होते हैं वो यूजुअली लोग गिटहब पे नहीं पुश करते हैं. एंड एक जनरलाइज टेस्ट केसेस होते हैं जो मतलब पुश किए जाते हैं ताकि CI/CD में चले. और दूसरा ऐसा भी हो सकता है कि लेट्स से आपने कोई टेस्टिंग के लिए एक फाइल फोल्डर जो है सेम ही आपने रिपोजिटरी में आपने क्रिएट कर रखी है, ठीक है, तो वो आपको अगर गिटहब पे नहीं डालना है तो यू कैन डू दैट यूजिंग गिट इग्नोर. तो उसके लिए बाय डिफॉल्ट टेम्पलेट्स होते हैं कि ये लैंग्वेज में ये चीजें जो है बाय डिफॉल्ट डेवलपर्स इंक्लूड नहीं करते हैं, तो वो उसके हिसाब से टेम्पलेट आपको जनरेट करके दे देता है. For this project, for this repository, you'll be using none. यहाँ आप licenses भी select कर सकते हो. We'll get into it later. By default जो है अगर आप कोई license select नहीं करते हो तो it's called none and उसको the unlicensed भी बोला जाता है. यहाँ पे आपको marketplaces के option दिखेंगे but ये usually आपको तब दिखेंगे जब आपने कोई चीजें जैसे add कर रखी हो, जैसे आपने Codacy integration use किया हो या deep source integration, तब आपको ये दिखेगा, ठीक है. So this is how we create a repository. So आपने एक बार repository create कर लिया, उसके बाद इस तरीके का screen दिखेगा आपको. And you can also do setup in GitHub, setup in desktop. तो आपने ये क्लिक, जैसे आप ये क्लिक करोगे तो ये GitHub desktop यहाँ खुल जा रहा है, देख रहे हो आप, ठीक है. So इससे जो है आप यहाँ पे repository clone करके पूरा setup इसमें से कर सकते हो. और दूसरा जो setup करने का तरीका है वो हम लोग का है using Android Studio का built-in management, ठीक है. तो इसमें जैसे कि बाय डिफॉल्ट अभी SSH पे है, सो आपके अकाउंट SSH के लिए कॉन्फ़िगर्ड नहीं होंगे अनलेस यू हैव कॉन्फ़िगर्ड SSH की. तो आप जो है यहाँ पे HTTPS ही यूज करना, ठीक है. विल गो टू एंड्रॉयड स्टूडियो, ठीक है, यहाँ आ गए आप. हम लोग जो है यहाँ से सबसे पहले एंड्रॉयड जो है ना उसकी जगह पे आप प्रोजेक्ट कर दो यहाँ से. तो प्रोजेक्ट करोगे तो आपको माई एप्लीकेशन दिख जाएगा. बट एक चीज आप नोटिस करना, सब रेड कलर में इंडिकेटेड है यहाँ पर, ठीक है. अब जैसे ही आप यहाँ राइट क्लिक करोगे, ठीक है, एंड यू गो टू द गिट सेक्शन, गिट का सेक्शन है यहाँ पर, एंड क्लिक ऑन ऐड. तो आप जब ये क्लिक करोगे ना तो आप नोटिस करोगे कि सारा जो है सब ग्रीन हो गया फिर से. सो बेसिकली दैट्स अ वे टू इंडिकेट कि जो है हम लोग ने जो चेंजेस जो है वो स्टोर कर दिए हैं एंड वो हम लोग कमिट कर सकते हैं. सो एडिंग कैसा केस है कि अगर आप कुछ चीज ऐड कर रहे हो तो वो रेफरेंस में गिन लेगा कि हाँ मेरे को ये चीज जो है पुश करने में काम आएगी या कमिट करने में काम आएगी, ठीक है. सो एडिंग का काम वो है, ठीक है. एंड लेट्स सी कि अब अपने को जो है यहाँ से वहां पुश करना है, ठीक है, आपने जो शेयर्ड फोल्डर बनाया अब आपको यहाँ से डेटा वहां पुश करना है, राइट. सो उस केस में आप क्या करोगे, यू विल गो टू द सेम गिट सेक्शन एंड यहाँ एक पुश का आपको ऑप्शन आएगा, ठीक है. यहाँ आपको एक एम्प्टी रिपोजिटरी वगैरह दिखा रहा है. सो एक ये तरीका है. दूसरा आप यहाँ से कमिट करोगे, सो बिफोर पुशिंग आपको कमिट करना पड़ेगा यार. सो यहाँ गिट के सेक्शन में आप यहाँ कमिट में जाओगे, ठीक है. ये इसने सारी चीजें जो ऐड करी है आपके शेयर्ड फोल्डर में जो चीजें ऐड होंगी उसका इसने नाम यहाँ लिस्ट आउट करके दे दिया कि अगर आपको कोई हटाना है तो आप लीजिए, हटाना है तो हटा सकते हो इस तरीके से. इसके इसमें हम लोग सारी चीजें चेक रख रहे हैं बाय डिफॉल्ट. एंड जैसे कि ये हम लोग का इनिशियल कमिट है, मतलब हम लोग पहली बार कुछ पुश कर रहे हैं, तो जनरली वी यूज दिस कि हम लोग यहाँ इनिशियल कमिट लिख लेते हैं एंड यहाँ से आप कमिट कर देंगे इसको, ठीक है. सो यहाँ ये थोड़ा सा इंडेक्सिंग करेगा अपने हिसाब से और जो है इसको ऐड कर देगा उसमें.
हम लोग के जो शेयर्ड फोल्डर है ना उसमें ऐड करने के लिए प्रिपेयर कर देगा बेसिकली, ठीक है। यहाँ अगर चेक्स वगैरह आ रहे हैं तो आप कमिट एनीवे कर दो, रीजन बीइंग कि एक टेम्पलेट है तो उसमें वो फॉर सम रीजन इट्स शोइंग मी एरर्स, ठीक है। यहाँ पे आपको एक नोटिफिकेशन देगा कि 47 फाइल्स कमिटेड इनिशियल कमिट, ठीक है। उसके बाद देन यू कैन यूज द पुश, तब आप जब पुश कमांड यूज करोगे तो आपको यहाँ आएगा डिफाइंड रिमोट, ठीक है। बाय डिफॉल्ट ओरिजिन नाम रखेंगे एंड यूआरएल में जो है, जैसे हम लोग ने यहाँ से यूआरएल जो कॉपी करा था ये वाला, आप https यूज करना इफ यू डोंट हैव ssh configured, ठीक है। सो जैसे इसमें मैं, ये वर्चुअल मशीन है तो इसमें ssh नहीं है, सो यू विल बी यूजिंग दिस, ओके। यहाँ पे जब आप क्लिक कर दोगे तो आपको पूरा रिपोजिटरी में ऐड करने के लिए यहाँ शो कर देगा वो, एंड यहाँ से जब आप पुश पे क्लिक करोगे और अगर आप लॉग्ड इन नहीं हो तो वो आपको इस तरीके से दिखाएगा लॉगिन करने के लिए, ठीक है। तो आप यूज कर सकते हो साइन इन विथ योर ब्राउजर, जैसे इस पे आपने क्लिक करा तो जो ब्राउजर है उसमें इस तरीके का आएगा कि ऑथोराइज ग्रिड क्रेडेंशियल मैनेजर, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था कि ग्रिड क्रेडेंशियल मैनेजर अगर आप एक जगह यूज करते हो तो सब जगह जो है आपको एक्सेस मिल जाएगा उसका, इस तरीके का प्रॉम्प्ट आएगा, उसको आप ऑथोराइज जब करोगे उसके बाद जो है आपको यहाँ पे आपको दिखेगा, देखो पुश्ड मास्टर टू न्यू ब्रांच ओरिजिन फॉरवर्ड स्लैश मास्टर, ठीक है। अब जब आप यहाँ होगे पर रिफ्रेश करोगे इसको तो आपको जो दिख रहा है ये वाला कोड, आपका ये कोड आपने शेयर ड्राइव पे डाल दिया, ये भी कोई भी एक्सेस कर सकता है। इनफैक्ट जो है ये मैं चैट बॉक्स में डालूंगा ताकि आप लोग भी एक्सेस कर पाओ। सो अनीश हैज अ क्वेश्चन कि ऐड इक्वल्स टू स्टेज, यस काइंड ऑफ आप उसको गिन सकते हो कि स्टेजिंग एक इन्वायरमेंट होता है कि मतलब जहाँ पे अगर आप कोई फाइल ऐड कर रहे हो, ठीक है, कि या कोई फोल्डर ऐड कर रहे हो तो वो जो है उसको स्टेजिंग में मूव कर देगा। अब जब आप कमिट करोगे तो जितनी भी चीजें स्टेजिंग में, ठीक है, वो सारी कमिट होने के लिए मतलब एक उसका आप समझ लो कि एक जिप फाइल बन गई उसकी, ठीक है, कि ये फाइल जो है गूगल ड्राइव पे जाएगी, तो वैसा अगर आप देखोगे तो आप एक गिटहब रिपोजिटरी एक्सेस कर पाओगे। अगर आप कोई भी अपने ब्राउजर में खोलोगे, इनफैक्ट अगर मैं यहाँ खोल रहा हूँ, ठीक है, आउटसाइड में वर्चुअल मशीन, तो भी मैं एक्सेस कर पा रहा हूँ। सो इसमें यहाँ तक आपको कोई क्वेश्चंस, कोई क्वेरीज, एंड यहाँ तक सब क्लियर है? ओके, नो डाउट्स। ओके, परफेक्ट। सो अभी ओके, परफेक्ट परफेक्ट। सो अभी हम लोग क्या करते हैं कि जैसे आपने गिट इंटीग्रेशन देख लिया, ठीक है, कि हम लोग पुशिंग पुलिंग कर पा रहे हैं इसमें, तो हम लोग एक छोटा सा आपके लिए टास्क रख देते हैं यहाँ पे कि आप जो है अपना जो एक कोई भी टेम्पलेट बना लो, ठीक है, यहाँ से न्यू प्रोजेक्ट टेम्पलेट इनिशियलाइज करके आप अपने जो रिपोजिटरीज में जो है आप पुश कर लो, ठीक है, एंड जस्ट ड्रॉप द लिंक्स इनसाइड द चैट बॉक्स ताकि हम लोग को पता चले कि यू आर गेटिंग दिस, कि आपको समझ आ रहा है, एंड वो आपके लिए भी एक प्रैक्टिस हो जाएगा कि अच्छा चलो मेरे को गिट चलाना तो आ गया, बेसिक गिट चलाना आ गया। सो आर यू गाइज इंटरेस्टेड इन डूइंग दैट? गाइस कैन यू प्लीज यूज द चैट बॉक्स? ओके, अच्छा, ओके, यू गाइस डू नॉट हैव इट इंस्टॉल्ड, ओके ओके, नो वरीज। सो हम लोग के ये सेशन की एंड के बाद जो है आप उसे इंस्टॉल कर लो, गेट इंस्टॉल कर लो एंड डू एक्सपेरिमेंट विथ इट, कि आप कोई टेस्ट रिपोजिटरीज क्रिएट करो, दूसरे की रिपोजिटरीज क्लोन करके देखो, है ना। सो वो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा कि आपको गेट यूज करना आ गया, एंड ये आपको आगे भी बेनिफिट करेगा कि आप कोई कंपनीज में वर्क कर रहे हो तभी, एंड दूसरा जो है कंपोज कैम्प के अगर सबमिशंस भी आते हैं सो आप जो है गिटहब पे पुश कर सकते हो अपना रिपोजिटरी एंड उसको अपडेट्स भी फ्रीक्वेंटली कर सकते हो, राइट, एक ही जगह पे स्टोर्ड है। अभी अगर लेट्स से कि लैपटॉप में से करना है, लैपटॉप में से कर सकते हो, ठीक है, डेस्कटॉप पे मतलब मल्टीपल सिस्टम्स भी है तो भी आप मैनेज कर पाओगे उसको इजीली, राइट। सो आई होप दैट हेल्प्स यू गाइज विद द इंस्टॉलेशन प्रोसेस, ये जो वीडियो था हम लोग का, मतलब ये, ठीक है, इंस्टॉलेशन गाइड, आई होप दैट हेल्प्स यू। सो इसमें मैंने आपको इंस्टॉलेशन एंड मैनेजमेंट यूजिंग गिटहब डेस्कटॉप दिखा लिया, ठीक है, आप यहाँ से गिटहब डेस्कटॉप इस तरीके से यूज कर सकते हो,
हमने आपको जो है एंड्रॉइड स्टूडियो का बिल्ट इन मैनेजमेंट सिस्टम दिखा लिया, ठीक है। अभी आर यू गाइस इंटरेस्टेड इन सीइंग द टर्मिनल वर्जन, ठीक है, मतलब जो हम लोग कमांड प्रॉम्प्ट जैसे होता है, ठीक है, उसके जैसा एक वर्जन होता है, तो आर यू गाइस इंटरेस्टेड इन सीइंग दैट? ओके, परफेक्ट परफेक्ट, ऑलराइट। सो हम लोग जो है एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर देते हैं यहाँ पे, पेस्ट रिपोज करके, ठीक है। एंड अगर आप गिट इंस्टॉल कर लोगे ना, तो आपको इस तरीके से चॉइसेस आएंगे कि गिट जी ओ आई हियर, गिट बैश हियर। तो इसमें हम लोग गिट बैश यूज करने वाले हैं। तो इस तरीके का आपको टर्मिनल देख रहा होगा, देखो आप, दिस काइंड ऑफ ब्लैक टर्मिनल। आई होप क्लियरली विजिबल है सबको, इज इट क्लियरली विजिबल? ओके, परफेक्ट परफेक्ट, ऑलराइट। सो फर्स्ट स्टेप्स फर्स्ट, जैसे हम लोग ने गिट वर्जन उसमें भी रन किया था, राइट, वी जस्ट डू इट अगेन। यहाँ पे आपको इस तरीके से आउटपुट आ जाएगा, ठीक है। एंड लेट्स सी कि आपको एक रिपोजिटरी क्लोन करना है। सो रिपोजिटरी क्लोन करने के लिए आप यहाँ जब कोड पे क्लिक करोगे, यू गेट दिस यूआरएल ओवर हियर, ठीक है। इसे कॉपी कर लिया, अब आपको कमांड क्या लिखना है, गेट क्लोन, ठीक है। गेट क्लोन मतलब कि भाई गेट ये चीज क्लोन करके दे, ये रिपोजिटरी मेरे को क्लोन करके दे, ठीक है, एकदम इजी। एंड यहाँ पे जो है आप पेस्ट कर देंगे आपका जो लिंक है वो, ठीक है। सो वंस यू डू दैट, अब उसके अंदर देखो आप, इसने क्लोनिंग कंप्लीट कर लिया। अगर मैं यहाँ पे मेरा जो फोल्डर है वो खोल के देखता हूँ, सो आई सी की कंपोज कैम्प टेस्ट रिपो यहाँ आ गया, ठीक है। एंड अगर आपको लेट्स से कि आपको सेम चीज अगर टर्मिनल से करनी है, आपके जो गिट बैश में से करनी है, तो ls कमांड यूज कर सकते हो। आपको यहाँ दिखेगा कंपोज कैम टेस्ट रिपो, ठीक है। अब इसके साथ थोड़ा सा एक्सपेरिमेंटिंग करते हैं हम लोग, कि हम लोग यहाँ जाते हैं कंपोज कैम्प रिपो में, ठीक है। यहाँ आप देखोगे आपको सारी चीजें दिख रही है ls कमांड रन करने पर, ठीक है। अभी हम लोग क्या करते हैं ना, कि कोई एक चीज इसमें से चेंज कर देते हैं, या इसमें कोई नया फाइल क्रिएट कर देते हैं, ओके। एंड इसको हम लोग गिटअप पर पुश करते हैं यूजिंग द कमांड लाइन, ओके। सो इसमें विल बी, हम लोग आप यहाँ से न्यू फोल्डर या न्यू फाइल क्रिएट करके भी कर सकते हो। एंड अगर यू वॉन्ट टू बी अ टर्मिनल वॉरियर, नहीं पूरा कमांड लाइन से करना है, सो यू कैन ऑल्सो यूज द कमांड लाइन। सो कमांड लाइन पे आप विल बी यूजिंग द टच कमांड, लेट्स से टच हेलो, ठीक है। तो आप जैसे ये रन करोगे, आप यहाँ देखो एक हेलो फाइल करके बनी है, ठीक है। तो इसको आप नोट पैड वगैरह में भी खोल सकते हो, और लेट्स से कि आपको अगर नोट पैड यूज ही नहीं करना है, पूरा ही टर्मिनल से करना है, सो विल डू एको कमांड आप रन करोगे यहाँ पे, देन हेलो वर्ल्ड इनसाइड द हेलो फाइल, ठीक है। एंड अभी आप यहाँ हेलो फाइल देखोगे, इसका साइज बढ़ गया, राइट। जस्ट ओपन इट विथ नोट पैड वंस, ताकि आपको दिखे, जब देख पा रहे हो, ठीक है, यहाँ हेलो वर्ल्ड डाल दिया। एंड सेम चीज अगर आपको रीड करना है, तो यू कैन ऑल्सो यूज अ टर्मिनल, कैट हेलो, पूरा आ गया हेलो वर्ल्ड, ठीक है। सो कैट एंड द नेम ऑफ द फाइल, सो जैसे कि लेट्स से कि मेरे को अगर ये रीड करना है कि बिल्ड डॉट ग्रेडल में क्या है, सो आई यूज बिल्ड डॉट ग्रेडल, बिल्ड डॉट ग्रेडल में ये सारी चीजें हैं, ऐसा इस तरीके से यू यूज द कैट कमांड फॉर दैट। एंड इको कमांड इज टू इंसर्ट समथिंग, मतलब इफ यू एक्चुअली यूज इट विद दिस डायरेक्टिव, दैट इज This is the directive कि इसका output कहाँ जाएगा, इसका output हम लोग ये file में डालना है, ठीक है। The easier way here would be कि आप लोग जो है new file create कर लो यहाँ से, जैसे new file किया, ठीक है, text document, you name it test, notepad में open किया, ठीक है, hello world लिखा and save कर दिया। So that would be a easy way for you guys, एकदम easy हो जाएगा। एंड लेट्स से कि अभी आपको देखना है कि मेरे चेंजेस क्या क्या हुए, ठीक है। सो आप यहाँ से गिट स्टेटस कमांड है, गिट स्टेटस कमांड, तो ये आपको दिखाएगा कि अनट्रैक्ड फाइल्स, ये वाली जो फाइल्स हैं वो गिट को नहीं पता कि कहाँ से आई हैं, मतलब जो ओरिजिनल कोड है आपका उसमें नहीं है और बाहर से आई है, ठीक है। तो ये उसके हिसाब से आपको यहाँ जो है रेड कलर के टेक्स्ट में दिखाई दे रहा है, ठीक है। एंड लेट्स से कि अभी आपको ये जो फाइल्स जो है ये आपको पुश करने हैं, ठीक है, अपने रिपोजिटरी पे, जैसे आपने, जैसे ये शेयर्ड जो है रिपोजिटरी, ठीक है, जैसे गूगल ड्राइव का फोल्डर मान लो, ठीक है। यहाँ अगर आपको इसको अपलोड करना है, तो आप कैसे करोगे इसमें से अपलोड, कि आप कमांड रन करोगे गिट एड नेम ऑफ द फाइल। अगर आपको पूरा ही सब कुछ ही कमिट कर देना है कि सब कुछ जो है यहाँ से वहां डालना है, ठीक है, तो आप डॉट यूज करोगे, डॉट। सो बेसिकली डॉट क्या करता है,
ये जितने भी चेंजेस हैं उन सबको ऐड कर देता है, ठीक है, यूजिंग द करेंट डायरेक्टरी की। अगर आप यहाँ हो, यहाँ जाके डॉट गिट एड डॉट करोगे तो कुछ नहीं आएगा, बट यहाँ जाके करोगे तो ये डायरेक्टरी में जो भी चेंजेस है वो आ जाएंगे, ठीक है, जैसे आप ये रन करते हो, ठीक है। सो यप, जैसे आपको यहाँ ये वार्निंग आ रहा है कि टेक्स्ट डॉट टी एक्स टी, ठीक है, कि इन द वर्किंग कॉपी ऑफ टेक्स्ट डॉट टी एक्स टी सी आर एल एफ विल बी रिप्लेस बाई एल एफ इन द नेक्स्ट टाइम गिट टचेस, ठीक है। अब इसका मतलब क्या हुआ, जैसे हम लोग जब गिट इंस्टॉल कर रहे थे तब उसने आपको प्रॉम्प्ट दिया था, राइट, कि आपको विंडोज स्टाइल यूज करना है कि आपको यूनिक्स स्टाइल यूज करना है। तो इस इंस्टॉलेशन में हमने यूनिक्स स्टाइल यूज किया था, सो उसके हिसाब से अपने को वार्निंग दे रहा है। आप विंडोज स्टाइल यूज करोगे तो वार्निंग नहीं देगा, एंड वार्निंग का कोई मीनिंग नहीं है, बिकॉज इट द एंड आप जब गिटहब या गिटलैब पर पुश करते हो तो उसकी उसकी जो इनकोडिंग डिफॉल्ट कॉन्फ़िगर्ड है उसमें कन्वर्ट हो जाएगा। सो इग्नोर दैट वार्निंग, ठीक है, हमने सब ऐड कर दिया, चलो ठीक है। फिर अब चेक करना है कि ऐड हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। सो अब गिट स्टेटस कमांड फिर से रन करोगे ना तो आपको दिखाएगा कि चेंजेस टू बी कमिटेड, ये सारी जो चीजें हैं ये चेंजेस है, अब ये आपको कमिट करने के लिए रेडी है, मतलब स्टेजिंग एनवायरनमेंट में आ गया है, ठीक है। अब स्टेजिंग जैसे मैंने आपको पहले बताया कि एक फोल्डर समझ लो, टेम्पररी फोल्डर, कि जिसमें आपने सारी चीजें जो है आपको जो जिप फाइल बना के डालनी है, ठीक है, शेयर ड्राइव पे आपके, वो बनाने के लिए जो है ये आपको हेल्पफुल करेगा। एक्चुअली वी आर नॉट वर्किंग विद गूगल ड्राइव, बट हम लोग गिटहब रिपोजिटरीज के साथ वर्क कर रहे हैं। सो बट आपको समझाने के लिए आई एम यूजिंग कि हम लोग ये यूज कर रहे हैं गूगल ड्राइव, बट इट्स नॉट ए गूगल ड्राइव, इट्स अ गिटहब रिपोजिटरी, ओके। सो अब लेट्स सी कि हमने सब कुछ ऐड कर दिया, ठीक है, हम लोग ने सब कुछ स्टेजिंग में डाल दिया अपने। अब हमको यहाँ से जो है पुश करना है हमारा जो रिपोजिटरी है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे हमको चेंजेस चाहिए। अभी आप देखोगे तो कोई चेंजेस नहीं है, इनिशियल कमिट ही है, ठीक है। सो अब चेंजेस इसमें ऐड कैसे करोगे आप, यू विल यूज द गिट कमिट कमांड, ठीक है। अब गिट कमिट कमांड जब रन करोगे ना तो ये बेसिकली जो आपके स्टेजिंग एनवायरनमेंट में जो फाइल्स है उनको प्रिपेयर करेगा पुश करने के लिए। एंड डू नोट दैट कि ऐसे ही अगर आप रन करोगे ना तो इट विल ओपन अ एडिटर फॉर यू। ये अभी वी आई एडिटर खुल गया यहाँ पे, ठीक है, जस्ट एग्जिट इट, ठीक है। अगर आप ऐसे ही उसको एग्जिट करोगे तो बोलेगा कि अबॉर्टिंग ड्यू टू कमिट बीइंग एम्प्टी, ठीक है। अब अगले से आपको शॉर्ट मैसेज ही देना है ना तो यूल यूज द एम कमांड, हाइफन एम डैश एम करोगे ना, ठीक है, फिर आप डबल कोट चूज करोगे एंड उसमें जो है आप ऐड कर सकते हो, यूज डबल कोट्स, ठीक है, एड टेस्ट फाइल्स, ओके, ठीक है, ऐसे कमिट किया, ठीक है, एंटर किया। अब यहाँ से देखोगे कि टू फाइल्स चेंज्ड, टू इंसर्शंस, क्रिएट मोड में ये दोनों फाइल क्रिएट हुई हैं, ठीक है। बट आप यहाँ देखोगे तो यहाँ चेंजेस अभी तक रिफ्लेक्ट नहीं हुए हैं। यहाँ पे आप गिट स्टेटस कमांड रन करोगे आपका, तो आपको दिखाएगा कि योर ब्रांचेस अहेड ऑफ ओरिजिन मास्टर बाय वन कमिट। इसका मतलब कि आपने जो है एक बार चेंजेस कुछ करे हैं बट वो आपने पुश नहीं करे, मतलब आपके जो लोकल फोल्डर हैं उसमें चेंजेस है बट आपने जो अपने ड्राइव है उस पर अपलोड नहीं करे वो वाले चेंजेस, ठीक है। सो उसके हिसाब से वो आपको यहाँ ये वाला जो है ये मैसेज शो करेगा। तो अब जब आपको चेंजेस यहाँ से वहाँ पुश करने, ठीक है, आपके लोकल फोल्डर से आपके गिटहब रिपोजिटरी पे जब पुश करने हैं तो यू विल यूज द कमांड गिट पुश। अब बाय डिफॉल्ट अगर आपका लॉग इन नहीं होगा, ठीक है, तो ये आपको एरर देगा, बट जैसे कि हम लोग ने क्रेडेंशियल मैनेजर यूज किया था तो आप एक बार लॉग इन करते हो तो हर जगह वो लॉग इन कर लेता है खुद से, ठीक है, बिकॉज वी आर यूजिंग द क्रेडेंशियल मैनेजर। तो जैसे हमने यहाँ से गिट पुश कर लिया ना तो आप यहाँ देखोगे ना, रिफ्रेश करोगे ना एक बार, यहाँ आपको अपना जो टिक्स ये टेस्ट डॉट टी एक्स टी है वो दिख जाएगा एंड हेलो वाला फाइल भी दिख जाएगा, ठीक है, हेलो वर्ल्ड है इसमें, सेम गोज फॉर दिस फाइल, इसमें भी हेलो वर्ल्ड आ जाएगा, टेस्ट डॉट टी एक्स टी में हेलो वर्ल्ड आ गया, ठीक है। सो दिस इज वेरी इजी टू यूज एंड अगर आपको टर्मिनल से यूज करना आ गया सो ये आपके लिए काफी बेनिफिशियल होगा, बिकॉज जब आप कंपनीज में वर्क कर रहे होंगे वो यूजुअली प्रेफर नहीं करते कि यूज गिटहब डेस्कटॉप, बिकॉज मशीन्स पे भी काम करना होता है, दूसरे मशीन्स पे भी, ठीक है। एंड लेट्स से कि आप कोई रिमोट मशीन पे अपना रिपोजिटरी क्लोन कर रहे हो तब आप क्या करोगे, ठीक है, जैसे क्लाउड मशीन हो गया, ठीक है, AWS पे कोई मशीन हो गया, ठीक है, उसको आप कनेक्ट करोगे तो आपको हर बार उसमें ग्राफिकल यूजर इंटरफेस नहीं मिलता है, तो छोटे छोटे मशीन्स होते हैं तो उसमें तो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस आएगा नहीं, है ना। सो उसमें आपको टर्मिनल ही यूज करना पड़ता है, तो अगर आपको टर्मिनल से आप अभी अभी से ही फेमिलियर हो जाओगे तो आगे आपको काफी हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। सो यहाँ पे मैंने जितना सिखाया, इसमें कोई डाउट्स, कोई क्वेश्चंस?
Okay, no doubts, right? Okay. इसमें कोई क्वेश्चंस है आपको रिलेवेंट टू गेट या गिटहब हो गया या कोई भी और जैसे कि गिटलैब वगैरह कोई भी इंस्टेंस हो गया, ठीक है? सो इसके रिगार्डिंग कोई आपको डाउट्स हैं इसमें? ओके ओके परफेक्ट ओके सो वील जस्ट जम्प टू द क्यू एन ए सेक्शन. हम लोग क्यू एन ए सेक्शन ऑन कर देते हैं ताकि आपको कंपोज कैंप के रिलेटेड या इवन इस सेशन के रिलेटेड कोई भी डाउट्स हो तो वो जो है आप डाउट्स क्यू एन ए सेक्शन में पूछ सकते हो, ठीक है? विल जस्ट स्टार्ट द क्यू एन ए सेशन राइट अवे. ओके सो यू गाइस कैन यूज द क्यू एन ए सेक्शन टू आस्क योर क्वेश्चंस, ठीक है? और एनी डाउट्स यू हैव रिलेवेंट टू कंपोज कैम्प और दिस सेशन, ठीक है? और रिलेवेंट टू इस सेशन में जो भी सीखा उसके रिलेवेंट में भी कुछ है क्वेश्चंस आप पूछ सकते हैं. You will wait for a few minutes for people to ask questions. Okay, we are still waiting for questions. So you guys don't have any questions? Okay, what does it say? Produce. Okay, we have this question from Anirudh, and this question is: could you send the GitHub link of the code written in the last session? Okay, तो वो अगर आप Discord पे हो गए तो आपको already मिल गया होगा, but I'll also send the links here. I'll just drop your links inside the chat box, okay? So this one is for the app and row वाला जो जिसमें आपने rows के साथ and columns के साथ जो आपने जहाँ किया था compose using compose, so ये उसके लिए है. And for the images जिसमें आप images के साथ जो है work कर रहे थे, so उसके लिए ये वाला repository है. So I hope that answers your question. Okay, so we'll wait for a few more minutes if you guys have any questions. Okay. I'll also drop a link to our Discord server for those of you are or not on our GitHub or not on our Discord server. So we'll just drop a link for that. There we go. Okay. Yeah, so we have one more question. Does Git allow us to commit to other people's project? Okay, so this depends basically. कि अगर let's say कि मैंने आपको अगर मेरे repository में add करा है, तो आप जो है मेरे project में commit कर सकते हो. And let's say मैंने अगर आपको read access ही दिया है कि आपको सिर्फ reading ही करना है, तो आप उसमें जो है files दूसरे add या write नहीं कर पाओगे, ठीक है? It's similar to the Google Drive format. कि जैसे गूगल ड्राइव में अगर मैं आपको ऐड करता हूँ, ठीक है, एंड लेट्स से कि मैंने आपको रीड ओनली परमिशन दिया है या कमेंटर का परमिशन दिया है, तो आप जो है फाइल इसको एडिट नहीं कर पाते हो, बट आप उसको रीड या कमेंट कर पाते हो उसमें, ठीक है? सो इन अ सिमिलर फैशन जो है हम लोग गिटहब एंड सिमिलर जो रिपोजिटरीज है, ठीक है, उसमें सिमिलर तरीके से वर्क करता है कि इफ यू आर अलाउड टू एक्सेस इट, ठीक है, कि अगर मैं आपको अलाउ कर रहा हूँ एक्सेस करने का, तो जो है आप उसको एक्सेस कर सकते हो. And agar if I'm providing you with the right permissions, to aap jo hai write kar sakte ho, theek hai? So I hope that answers your question.
So we have another question that says, can we get the repo URL link from the CLI in case we want to share it? Yep, that's definitely possible. And I'll just share my screen to show it to you. Okay. Right. We'll just quickly head back over here. I hope this is clearly visible to you. This increase the font size. I hope this is visible, right? Clear the crana, guys. Okay, perfect. All right. So let's say I'm going to get a repository. So we'll run get. Now we'll run show. Okay. Or you can run as get remote. Then you can tabs use karoge na to aapko is tarike se completions dikhenge get url and by default hum log origin use karte hain theek hai so get remote get url and jo aapka jo hai basically jo branch jo hai theek hai branch nahi kahenge ki origin jo hai hum log uske liye use karte hain ki ye repository ka base origin kahan hai matlab ye repository kahan ja raha hai to jaise ki ye link hai theek hai aap ye link jo hai apne browser wagaira mein khologe theek hai Let's say I open it in my browser. तो जो है वो मेरे को यहाँ पे redirect करता है, ठीक है? ये मेरे को accessible रहेगा इसमें से. And अब यहाँ पे जो get URL के बाद जो origin जैसे हमने लगाया ना, वहाँ basically आप remotes add कर सकते हो. Remotes मतलब कि let's say कि आपको एक आप Google Drive पे backup ले रहे हो, एक आप OneDrive पे ले रहे हो, एक आप let's say अपने iCloud पे ले रहे हो, ठीक है? जैसे हम लोग उसमें करते हैं ना, वैसे हम लोग यहाँ पे multiple remotes add कर सकते हैं. Remotes मतलब लेट्स से मेरे को एक ये वाले ब्रांच पे सेम कोड रखना है जो गिटहब पे एक मेरे को बिटबकेट पे रखना है एक मेरे को गिटलैब पे रखना है तो आप जो है उसके हिसाब से यहाँ पे मैनेजमेंट कर सकते हो एंड वो भी फेयरली इजी है तो ये सब आप जो है आगे हमारे जो गिटहब के जो सेशंस होंगे स्पेसिफिकली रिलेवेंट टू गिट एंड गिटहब ठीक है सो उसमें आप काफी ज्यादा सीखोगे अबाउट गिट एंड गिटहब ठीक है सो आई होप दिस आंसर्स योर क्वेश्चन जस्ट स्टॉप शेयरिंग माय स्क्रीन Then we have another question that says, where can I see all the git commands? Okay, so git commands ke liye we have a cheat sheet. Ki hum aapko jo basic commands hain, uska hum aapko either ek cheat sheet provide kar sakte hain. And let's see ki aapko saare jo commands jo hain, aapko apne hisab se apne system mein hi dekhne hain, theek hai? So you can use the git help command. I'll again start sharing my screen. Okay. Okay. All right. So I hope this is visible to you guys. Theek hai? So let's see कि आप अपने git repository में हो या कहीं पे भी हो ठीक है so if you run the git hyphen hyphen help command ठीक है तो ये जो है आपको सारे possible जो commands है ठीक है कि सारे possible जो इसके sub commands हो गए या positional arguments हो गए उसके बारे में बता देगा ठीक है let's see कि आपको clone नहीं पता है क्या होता है ठीक है और आपको clone के बारे में read करना है तो आप यहाँ से use कर सकते हो git help clone ठीक है ऐसे भी use कर सकते हो आप तो ये आपको जो है आपके ब्राउजर में जो है मैनुअल खोल के देगा पूरी एक ठीक है लेट्स सी कि आपको ब्राउजर में नहीं मैनुअल खोलना सो यू कैन डू गेट क्लोन हाइफन हाइफन हेल्प ठीक है ओके सो इट्स स्टिल ओपनिंग द मैनुअल आई थॉट कि वो आपको यहाँ पे जो है एक समरी दे सकता है बट इनसाइड द विंडोज सिस्टम इट डज नॉट वर्क लाइक दैट बट इफ यू हैव लिनक्स मशीन आपको हेल्प जो है मैसेज आपके सेम टर्मिनल में शो कर देगा इट्स ऑल्सो प्रिटी ईजी टू रीड कि आपको गिट क्लोन अगर पढ़ना है तो आपको पूरा डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा कि गिट कमांड क्या करता है ये वाला इसमें आप कौन से ऑप्शन पास कर सकते हो सो इट्स अ बिग लिस्ट ऑफ ऑप्शन यू आर एल्स वगैरह भी पास कर सकते हो उनकी स्पेसिफिक फॉर्मेटिंग कि एस एस एच है तो गिट है किस हिसाब से वो क्लोन करेगा सो इट्स फेयरली ईजी एंड लोग क्या कहेंगे काफी वर्बोज डॉक्यूमेंटेशन है I hope that answered your question. Okay. So do we have any other questions? We'll just wait for a few more minutes. Okay.
Okay, then we have another question that says, can you show this commands in Linux? Okay, I'll just quickly start sharing my screen. Okay, I hope my screen is visible to you guys. I'll just quickly open up my terminal. Okay, so jaise ki maine aapko bataya ki the same command, right? Yep, so it works like this. Manual pages mein aa gaya. And same इसके जो है procedures भी same है, version commands सब बिल्कुल ही same है, ठीक है? So I'll also just quickly show you an example of cloning, है ना? Okay, we'll just go back to the GitHub repository that we created. Okay, we'll just try it this time with the Nayan's repository, ठीक है? जो Nayan ने आपको repository बनवाया है, your beloved Nayan sir, ठीक है? So इनकी repository हम लोग clone करते हैं यहाँ पे. And then the git clone command in the repository, okay? So just like a public repository, as a clone of it, okay? And as you can see, it's working correctly, okay? Here pe pure Gradle files wagaira sab aa gaya. So I hope that answers your question. We'll wait for more questions. If you guys have any more questions, and if you guys don't have any questions, we'll end the session right away, okay? Okay, no questions. All right then. So we'll end this session. Thank you for joining this session. We have a few more sessions coming up for Compose Camp. जो भी session के updates होंगे कि नए sessions, वो आपको email के through आ जाएंगे. Okay then. Thank you for joining, and this is the end of this session.